हाँ जी सर, आपका कौन सा सेशन है? मेरा 5वां सेशन लास्ट। आज एक वीडियो तो हमने आपकी तीसरे सेशन में बनाई थी। जी। आज आपका 5वां सेशन है। अब आपको कितना आराम है? अब मैं तो पहले से अच्छा रिलीफ कर रहा हूँ और लगभग मुझे पूरा ही फायदा हो चुका है, तो कोई दिक्कत खास मुझे नहीं है, पहले से बहुत अच्छा है। ठीक, कहाँ से कहाँ तक पेन होता था आपको? पहले मुझे कमर से लेके पूरा तलवे तक का दर्द होता था और बहुत ज़्यादा दर्द होता था, जो भी बर्दाश्त नहीं होती थी। ठीक है सर, थैंक यू। थैंक यू।